जय हिंद दोस्तों। जैसा कि आप सब जानते हैं, ऑपरेशन सिंदूर चल रहा था तो हमारे देश के जवानों की छुट्टी रद्द हो गई थी। तो हमारे जवानों को अपनी अपनी पोस्ट पर जाना था। लेकिन हमारे रियल हीरो को ट्रेन में सीट नहीं मिली। देखा जाए तो उनको वैसे भी सीट नहीं मिलती, क्योंकि उनकी छुट्टी का पता नहीं चलता। तो टिकट पहले कैसे बुक करवाए। मैं देश की जनता की तरफ से हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और रेलवे मंत्री अश्वनी वैष्णव को अनुरोध करता हूं, हमारे देश के रियल हीरो को जब भी छुट्टी मिले उनको ट्रेन में एक कंफर्म सीट दी जाए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। भारत माता की जय।